इंदौर शहर में तेज धूप के बाद दोपहर में बादलों की तेज गड़गड़ाहट के साथ तेज तर्रार बारिश हुई। इस दौरान शहर 3 रिंग रोड के मुख्य मार्ग पर पानी ही पानी है। सड़क पर पानी के अधिक बहने से मोटरसाइकिल में पानी घुसने से बीच रास्ते में गाड़ियां बंद है। पानी घुसने से चालक परेशान होते दिखाई दे रहे। पानी का इतना बहाव है कि सड़क का अंदाजा भी नहीं लगा पा रहे हैं। तेज बारिश से सड़कों पर पानी का अधिक बहाव होने से वाहनों का 3 भोपाल बस स्टैंड जाम लग गया है, तो कई इलाकों में बारिश शुरू होने के साथ ही बिजली चली गई है।